एक दिन नागिन की बहन के पीछे एक शैतानी जानवर लग जाता है और वह भागती हुई आती है अपनी बहन के पास और कहती है, मुझे इससे बचा लो। तभी उसकी बहन उसके पास आती है और पूछती है, कुछ हुआ तो नहीं? फिर वह दोनों ईश्वर से प्रार्थना करती हैं। ईश्वर उसे छोटी बच्ची को शक्ति दे देता है। जैसे ही वह छोटी बच्ची उसे शैतानी जानवर पर हमला करती है, वह एक बाबा जी में बदल जाता है। फिर वह दोनों बहन मिलकर उसे बाबा जी को मार देती हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। माँ से प्यार करते हो तो कमेंट में लाल दिल भेजो।